अगर गार्लिक ब्रेड बनाना है वो भी घर वाले जुगाड़ से, तो चलो बताता हूँ घर पे गार्लिक ब्रेड कैसे बना सकते हैं। तो देखो, गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए लहसुन तो चाहिए ही, साथ में चाहिए बटर, वो भी इतना सारा। तो बटर को डाल दिया है मैंने पैन में, फिर बटर को गर्म करके मैं इसमें डाल दे रहा हूँ बारीक कटा हुआ लहसुन। मैंने 8 से 10 लहसुन लिए थे और उसे एकदम बारीक काट लिया था। फिर बटर में लहसुन को हल्का सा पका के उसे निकाल लेंगे। साथ में मैंने डाल दिया थोड़ा सा हरी धनिया और उसे भी मिक्स करके मैंने ले लिया एक ब्रेड, और ब्रेड पे मैंने लगा लिया गार्लिक बटर और अच्छे से मोज़रेला चीज भी डाल दिया है, साथ में चिली फ्लेक्स। और अगर आपके पास मोज़रेला चीज नहीं है तो भी कोई बात नहीं, आप कोई भी चीज का यूज कर सकते हो। फिर पैन में ढककर इसे 5 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर पका लेंगे और गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेंगे।